अच्छा 2011। क्या क्या मिलता है इधर? समोसा आणि वडे, कटलर, सब्जी. अच्छा कृष्णा बिल्डिंग की बाजू में है ना, कृष्णा बिल्डिंग सुंदर नगर। ती कशाला व्हिडिओ घेतली दादा? टाइमिंग क्या है इधर का? सुबह 8:30 से रात के 8:30. अच्छा रात को ज़्यादा धंधा नहीं है इधर. अच्छा 6 बजे के बाद अभी स्कूल का और सब स्कूल आते हैं। कॉलेज है तब तक धंधा. स्कूल कॉलेज करें वैसे नहीं. बरोबर। उसके बाद ये ऐसा है ना कि 1-2 लादी निकलना भारी हो जाता है. अच्छा स्कूल होने के बाद गर्दी होता रहेगा इधर। हाँ, बच्चे नहीं आते स्कूल के. कॉलेज के बच्चे आते हैं। ये स्कूल के 1-2 आगे अच्छा उनके मम्मी पापा रहते हैं ना, भले अच्छा। 2-3 वड़ा पाव 4 वड़ा पाव लेके जाते हैं. बच्चे कम आते हैं.